everyone and welcome back to my YouTube channel. So today I'm here with a very interesting and of course a very difficult topic, Synoptophore, which is also called as major amblyoscope. So the contents we are going to cover under Synoptophore is its introduction, its principle and optics, part of the Synoptophore instrument and the various slides used in the Synoptophore. Before starting with the video, guys, if you haven't subscribed to my channel, do subscribe it now and press the bell icon to stay updated with the new uploads. Synoptophore, a versatile, accurate and easy to use ophthalmic instrument. So, as you are seeing in the picture, this is Synoptophore. It is an ophthalmic instrument which is used for diagnosing the imbalance of eye muscle and treating them by orthoptic method. So, Synoptophore is an ophthalmic instrument which we use for eye muscle imbalance ke diagnosis and treatment. Ke liye karte hai. Principle: Synoptophore is based upon the haploscopic principle. Haploscope ka matlab hai ki ek image ek eye par present hogi aur dusri image dusri eye par. So Synoptophore physical space ko do visual space mein divide karta hai aur ek visual space sirf ek eye ko hi visible hoti hai. By altering the position of the test object in an instrument that their image can be made to stimulate selected retinal areas as required. हम ऑब्जेक्ट की पोजीशन को चेंज करके अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं कि हमें कौन सा रेटिनल एरिया स्टिमुलेट कराना है. Now, optics of Synoptophore. As you can see in this figure, ये Synoptophore की arms का figure है, जिसमें point P से ray of light निकलकर point O, जो कि mirror है, उस पर से reflect होकर OD की direction में जा रही है. लेकिन देखने में ऐसा लगता है कि ये ray of light point X से आ रही है, and that OP is equals to OX. The eyepiece contains a convex lens D, whose focal length is dx is equals to do plus op. तो Synoptophore के eyepiece में plus 6.50 sphere का convex lens होता है, जिसकी focal length होती है dx. And dx क्या है? do plus ox. लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि op is equals to ox, therefore focal length of eyepiece dx will be equal to do plus op. And thus, जो object slide है, उसकी image lens के principal focus पर बनेगी. This means that an eye when viewing the image is relaxed or focused for distance. तो इस condition में eyes relaxed state में होंगी, no accommodation state में. Now let's start with a description of the parts of the instrument. First is the slide holder. इसमें slides डालते हैं, दो slide holder होते हैं, one on the right side and the other on the left. लेफ्ट स्लाइड होल्डर में डाली गई स्लाइड पेशेंट को लेफ्ट आई से दिखती है और राइट स्लाइड होल्डर में डाली गई स्लाइड पेशेंट को राइट आई से दिखती है. नेक्स्ट इज दिस फोरहेड रेस्ट कंट्रोल. दिस इज यूज्ड फॉर एडजस्टिंग द पोजीशन ऑफ पेशेंट्स फोरहेड. नेक्स्ट इज दिस चिन रेस्ट, जिस पर पेशेंट अपनी चिन रखता है. नेक्स्ट ऑन ऑफ स्विच, Synoptophore को ऑन एंड ऑफ करने के लिए. ट्यूब लाइट कंट्रोल, पेशेंट को स्लाइड्स विजिबल हो इसके लिए हम इन ट्यूब्स की लाइट को इसी ट्यूब लाइट कंट्रोल से ही ऑन करते हैं. दिस ट्यूब लाइट कंट्रोल आल्सो अलाउज द पेशेंट टू फिक्स विद ओनली वन आई. लेफ्ट स्लाइड होल्डर की स्लाइड दिखाने के लिए हम लेफ्ट ट्यूब लाइट को ऑन करेंगे और राइट स्लाइड होल्डर की स्लाइड दिखाने के लिए हम राइट साइड के ट्यूब लाइट को ऑन करेंगे. इन लाइट्स की हेल्प से हमें कॉर्नियल रिफ्लेक्स भी दिख जाता है, जिसकी हेल्प से हम आईपीडी सेट कर लेते हैं. नेक्स्ट इज दिस ट्यूब लॉक, वन ऑन ईच साइड. इस ट्यूब लॉक कंट्रोल की हेल्प से हम ट्यूब्स के मूवमेंट को लॉक कर सकते हैं. हॉरिजॉन्टल डेविएशन कंट्रोल, इसका यूज़ हम हॉरिजॉन्टल डेविएशन मेजर करने के लिए करते हैं बाय मूविंग इट फॉरवर्ड और बैकवर्ड. एंड देन अगर पेशेंट को वर्टिकल डेविएशन हो एंड वी वॉन्ट टू मूव द इमेज ऑन वर्टिकल प्लेन, दैट इज अप और डाउन, तो हम यूज़ करेंगे इस वर्टिकल डेविएशन कंट्रोल का. ये भी एक लेफ्ट साइड पर होता है और एक राइट साइड पर. और टॉर्जनल डेविएशन के मेजरमेंट के लिए ये टॉर्जनल कंट्रोल यूज़ करेंगे हम. देन कम्स द फ्यूजन वर्जेंस कंट्रोल, इसकी हेल्प से हम Synoptophore की ट्यूब्स को कन्वर्जिंग या डाइवर्जिंग बना सकते हैं और पेशेंट के फ्यूजनल कन्वर्जेंस और फ्यूजनल डाइवर्जेंस को मेजर कर सकते हैं. रोटेट्स ट्यूब वर्टिकली, These dials help the tube to move up and down. लेकिन ये different है vertical deviation control से. Vertical deviation control measures the size of vertical deviation, but this lever makes the patient eye look up or down.
जिससे कि हम पेशेंट का डेविएशन अप और डाउन दोनों गेजेस में मेजर कर सकें। आई पीस एंड लेंस होल्डर। आई पीस प्लस 6.50 स्फेयर का लेंस होल्डर इसलिए इफ़ द पेशेंट हैज़ रिफ्रैक्टिव एरर एंड यू वॉन्ट टू परफॉर्म द टेस्ट विद करेक्शन और इफ़ यू वॉन्ट टू इंट्रोड्यूस अकोमोडेशन, तो हम इस लेंस होल्डर में लेंसेज लगाकर फिर पेशेंट का फर्दर एग्जामिनेशन करेंगे। नेक्स्ट इज स्लाइड इजेक्टर। स्लाइड इजेक्टर को प्रेस करने पर स्लाइड होल्डर से स्लाइड्स बाहर आ जाती है और हम इजिली नेक्स्ट स्लाइड्स डाल सकते हैं। द नेक्स्ट ऑन द बेस ऑफ द इंस्ट्रूमेंट दे आर टू रियोस्टेट्स। इनका काम क्या है कि ये स्लाइड के इल्यूमिनेशन को कम या ज़्यादा करने के काम आते हैं, एक राइट साइड में होता है और एक लेफ्ट साइड में। नाउ कम्स द स्लाइड ऑफ द साइनेप्टोफोर। साइमल्टेनियस परसेप्शन स्लाइड्स। दीज आर टू डिससिमिलर स्लाइड्स ऑफ टू डिफरेंट पिक्चर विच कैन बी ओवरलैप्ड। तो साइमल्टेनियस परसेप्शन स्लाइड्स में दोनों स्लाइड्स पर अलग अलग पिक्चर्स बनी होती हैं जिन्हें हम ओवरलैप करा सकते हैं। इन स्लाइड्स के तीन ग्रुप्स होते हैं, फोवियल, मैक्युलर एंड पैरामैक्युलर। हर एक स्लाइड डिफरेंट एंगल प्रोड्यूस करती है एट द नोडल पॉइंट ऑफ आई। जैसे कि फोवियल, दीज स्लाइड्स हैव स्मॉल साइज्ड पिक्चर, दे डू नॉट एक्सीड द साइज ऑफ फोविया, और ये फोवियल स्लाइड 1 degree का एंगल बनाती हैं एट द नोडल पॉइंट ऑफ आई। सिमिलरली मैक्युलर स्लाइड्स हैव पिक्चर स्लाइटली लार्जर देन द फोवियल स्लाइड, और ये स्लाइड्स 1 to 3 degree का एंगल बनाती हैं एट द नोडल पॉइंट ऑफ आई। देन कम्स द पैरामैक्युलर। दीज स्लाइड्स हैव द लार्जेस्ट पिक्चर दैट एक्सटेंड्स इनटू पैरामैक्युलर एरियाज, और ये 1 to 5 degree का एंगल बनाती हैं एट द नोडल पॉइंट ऑफ आई। So these are some of the simultaneous perception slides. इन simultaneous perception slides की unique बात यह है कि हर pair of slide में दो different image होगी, जैसे कि एक lion एक slide में and cage in the other slide. Similarly, one parrot in one slide and cage in the other slide. वैसे ही one spider in one slide and spider web in the other. अगर पेशेंट में साइमल्टेनियस परसेप्शन है तो ये दो डिफरेंट स्लाइड उसे ओवरलैप दिखेंगी, लाइक लायन इन द केज, पैरट इन द केज एंड स्पाइडर ऑन द वेब। नेक्स्ट इज फ्यूजन स्लाइड्स। फ्यूजन स्लाइड्स कंसिस्ट ऑफ टू सिमिलर पिक्चर, ईच ऑफ विच इज इनकम्प्लीट इन वन ईच डिटेल। फॉर एग्जाम्पल, एक स्लाइड में रैबिट के पास टेल है पर बंच ऑफ फ्लावर्स नहीं है, और दूसरी स्लाइड में रैबिट के पास बंच ऑफ फ्लावर्स तो हैं बट टेल नहीं है। तो अगर पेशेंट में फ्यूजनल एबिलिटी होगी तो पेशेंट को फुल रैबिट दिखेगा होल्डिंग द बंच ऑफ फ्लावर्स एंड हैविंग टेल। नाउ दीज आर सम फ्यूजनल स्लाइड्स। जैसे कि इसमें एक स्लाइड में कैट के ईयर्स हैं और दूसरी स्लाइड में कैट की टेल है, पर फ्यूजन की हेल्प से जो फाइनल इमेज पेशेंट को दिखेगी उसमें कैट के ईयर्स भी होंगे और टेल भी। नेक्स्ट कम्स अ स्टीरियोप्सिस स्लाइड। This slide consists of two pairs of same object hypothetically taken from slightly different angles to indicate depth perception. तो स्टीरियोप्सिस स्लाइड की दोनों स्लाइड में सेम ऑब्जेक्ट ही बने होते हैं बट थोड़ा सा लेटरली डिस्प्लेस्ड होते हैं। इन स्लाइड को स्लाइड होल्डर में डालने से पहले एग्जामिनर को ये ध्यान रखना होता है कि दोनों स्लाइड का डिस्प्लेसमेंट या तो एग्जामिनर की तरफ हो या फिर पेशेंट की तरफ। दीज आर सम ऑफ द स्टीरियोप्सिस स्लाइड। जैसा कि पहली स्लाइड में आप देख रहे हैं, तीन स्टम्प्स हैं और सेंटर का स्टम्प थोड़ा लेफ्ट साइड टिल्टेड है पहली स्लाइड में और दूसरी स्लाइड में थोड़ा सा राइट साइड टिल्टेड है। सिमिलरली ऐसा ही लेटरल डिस्प्लेसमेंट आपको और सारी स्टीरियोप्सिस स्लाइड्स में भी दिखेगा। नाउ दीज आर सम ऑफ द स्पेशल पर्पस स्लाइड्स। So this was all you need to know about the Synoptophore instrument. Next video में हम binocular single vision का assessment कैसे करते हैं Synoptophore की help से वो देखेंगे। Till then, thank you for watching. Do share your doubts in the comment section. Please like the video and subscribe to my channel.